अस्सलामुअलैकुम तमाम दोस्त अहबाब साथज़ा कराम। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे जी, खैर खैरियत से होंगे। देखें जी माशाल्लाह 79 वाले बच्चे। ये काले पल्लों वाले बच्चे हैं माशाल्लाह। देखो ये शौक करो माशाल्लाह। ये सब जो है ये काले पल्लों वाले हैं। देखें जी माशाल्लाह। देखें जी इस पट्टी का शौक करें माशाल्लाह। ये देखें काले पल्ले इसके किस तरह आ रहे हैं। ये तकरीबन 4-4 5-5 पर के बच्चे हैं जी माशाल्लाह। ये 3 पट्टियाँ हैं, 3 पट्ठे हैं माशाल्लाह से। ये एक मेरे बड़े ही प्यारे दोस्त हैं इस्लामाबाद, ये उधर जा रहे हैं। दोस्तों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि वीडियो और दोस्तों तक भी पहुंचे, आपको भी अच्छा शौक़ देखने को मिले। यूट्यूब चैनल है राना तारिक के नाम से, फेसबुक पेज है अबराक बर्ड्स के नाम से और टिकटॉक अकाउंट भी अबराक बर्ड्स के नाम से। ये देखें माशाल्लाह। ये गोल किए हुए हैं बेसिकली, ठीक है जी। ये पीछे से बच्चे जो है ना गोल किए हुए हैं माशाल्लाह। एक से बढ़ के एक बच्चा माशाल्लाह। ये 3 पट्ठे हैं, 3 पट्ठी हैं। देखें जी माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह।